बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम जिस टॉपिक पे बात करने जा रहे हैं वो आम से मुतल्लिक़ बात करेंगे। आम एक ऐसा फल है जिसे फलों का बादशाह कहते हैं, क्योंकि इसके बेशुमार फ़ायदे हैं। ये कोलेस्ट्रॉल को कम करता है, हमारे ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करता है, इस तरह और बहुत सारी बीमारी को कंट्रोल करता है। इसलिए इसे जो है वो तमाम फलों का बादशाह कहते हैं। और इंटरेस्टिंग बात यह है कि ये सिर्फ एक ही मुल्क का कौमी फल नहीं है, बल्कि ये कई ममालिक का कौमी फल है, जिसमें हिंदुस्तान, पाकिस्तान, फिलिपाइन और बांग्लादेश का भी ये कौमी दरख्त है। तो बैक वक़्त में ये बहुत सारे ममालिक का कौमी दरख्त और कौमी फल है। तो ये एक इंटरेस्टिंग बात और हैरतकुन बात है। आम आजकल ज़ाहिर सी बात है, जून जुलाई जो है वो मैंगो सीज़न होता है। आप आमों से यहाँ लुत्फ़ अंदोज़ हो रहे होते हैं, वहाँ आपको आमों के सेहत से मुतल्लिक़ फ़ायदे का भी इल्म होना चाहिए। आइए मैंगो के फल सेहत से मुतल्लिक़ जो फ़ायदे हैं उस पर बात करते हैं। नंबर 1, आम जो हैं वो दमा की हिफाजत करते हैं। दमा के मरीज़ के लिए यह किसी नेमत से कम नहीं है। और आम कार्डियोटॉनिक होते हैं, ये दिल को ताकत प्रोवाइड करते हैं। दिल की बीमारियों के लिए ये जो हैं वो बहुत बेहतर हैं, क्योंकि ब्लड वेसल्स को, दिल को जाने वाली जो खून की नालियाँ हैं उनको ये डायलेट रखते हैं। जो प्लाक होता है उसको ये नहीं बढ़ने देते, प्लाक को तोड़ देते हैं। इसके अलावा आम में कैल्शियम रिच मकदार में होता है, जो कि हड्डियों को मजबूत करता है। अगर हम ब्लड प्रेशर की बात करें तो इसमें पोटाशियम भी मौजूद होता है और ये ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करता है। और सबसे बढ़कर इसके अंदर, आम के अंदर फाइबर्स होते हैं। वो वाले फाइबर्स एक तो कब्ज़ नहीं होने देते, दूसरा बवासीर को कंट्रोल करते हैं, और सबसे बढ़कर कोलेस्ट्रॉल जो है, चर्बी यानी, उसके लेवल को भी कंट्रोल करते हैं।